कहा था ना, अपनी बिटियाँ बिटियाँ हैं, दूसरे की बिटियाँ पुतियाँ हैं। देखो हमारी डोकरी कल कागोर पर है, हमारे खसमटा कहती हैं जा बिटिया के लेवा ले आ, जा बिटिया के लेवा ले आ, 2-4 दिन बनी रहे कागोर उपज जाए फिर भेजी आइयो है। तो हमने जा कह दी, हमने कि जाए तो रहे हो वहीं बुआ आएंगे तो बुआ के लेवा आइयो। तो ये डुकरिया के आग ही लग गई, पलीता छुइयो एकदम डुकरिया के हुआ बुआ पहले लेवा लिया, बुआ चलिए बुआ फोन करती तो 22 दिन आ जाए। अब तो बुआ 22 दिन आ जाए, तुम्हारी ललिया यहाँ छा जाए, हमारी छाती पर उरा भूंजे, लली ललन को ले आए के कागोर खाना है, हमारी पिरान खाना है बा, अच्छी कागोर पत्ती है तुम्हारे घर है। हाँ कागोर डाकती न काहुआ चरैया खाना आता, न कचू ऐसी पूरी धरी धरी रह जाता है, पुरखा मान तो देना अगर छोटी बहू डारो कर तो छोटी बहू हमारे मत्थे मर्दे को छोटी बहू कागोर डारो कर है, धरबे को बड़ी मंजिली है सब नाती न था, छोटी बहू कागोर डारे हमारे डारे सिंगट्टा, हमने जिंदन पर खूब खबाओ पूछो। हाँ मरे प्राणायाम खाओ खवाए पातना मरे खाए जाते हैं। देखो हारी टुकरिया हाँ पूरे मोहल्ला नीते सब नीते अपनी नन्हे सब बिटियाँ आ जाए, लेकिन बुआ कह दी तो बाकी आगे लग गई, बुआ हमारी ज़्यादा खा जाए। और बुआ इतनी नहीं की है बेचारी, घर आए तो काम ही में लगी रहे, कहूँ जिज्जू काम जिज्जू काम है, तो जाए अपनी बिटियाँ बिटियाँ लगती, दूसरी की बिटियाँ लग उनको माए को है, उनको नाम माए को है। हम तो भैया बुला लें हमारे कछुआ पे भाई ना है, ब्याह शादी करें लड़का बच्चा हम तो बोले हैं बुआ पहले बुआ ही बोले हैं, नंदियन 2 दिन बोले हैं बाद में। हाँ न देखो ना जे आ जाए जे आए बिराज जाए 2 महीने पहले से यहाँ पलका बैठ टोरे हमारे हैं, ऐसी तैसी कर दे हमारे घर मकान की सब ऐसी बुआ छिच्ची करें, इनकी सेवा खुशामंद करें हैं। सो इन्हें बुला ले पहले, बुआ डरे तो उठ जाएंगे। देखो जी डुकरियो कम ना है, कहा था ना कि नन्हे नन्हे हम कछु कहा था ना आज डुकरिया जगह ले आए दैया हैं, ता तो कहती कि अगर खवाए पाओ तो सब बुलाओ, न खवाए पाओ तो मत बुलाओ। हाँ न क्षमता है तो मत बुलाओ हैं। चलो ठीक है डुकरिया है जी आइए तो जगह देखो घर में काम करो, पंचायत लगा बैठी। हाँ तासो बताए तुम्हें पूरी कहानी। हाँ डुकरिया ना है जा बुकरिया है जा। हाँ जब चोंच चलते रहा जगह खूब पेट भरो तब जब चोंचा से चप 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 लगी रहे ऐसी। हाँ पूरे दिन डांए डांए डांए। चलो जिस फिर बात करें बाद में जब कागज पलवा दी तब चल नंदिया चलिए तब करें हम तुमसे बात है तब बातें बाकी सब कहानी तुम्हें हम